सुंदरवन जंगल की बात है। एक बड़े से पेड़ के नीचे गरीब चिड़िया बैठी हुई थी जिसका नाम था टूनी। मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? मेरे पास घर बनाने के लिए कोई भी साधन नहीं है। जंगल के सारे पक्षी अपना घर बना लिए हैं। मासूम चिड़िया बैठकर रो रही थी। इस बड़े पेड़ को चिड़िया की थोड़ी दया आई और वो बोला कि ओ चिड़िया बहन, तुमको क्या चाहिए बताओ ना, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। टूनी चिड़िया यह आवाज सुनकर डर गई। चिड़िया को डरते देख पेड़ बोला कि ओ चिड़िया बहन, तुम डरो मत, मैं बोल रहा हूँ पेड़, देखो मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, लेकिन तुम मदद कर दो तो। चिड़िया तो खुश हो गई, कहती है कि हाँ क्यों नहीं भाई, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। तुम बताओ तो सही। हाँ तो सुनो, तुम मेरे फलों को अच्छा करना, क्योंकि आज के बाद किसी भी बच्चे को मेरे फल तोड़ने मत देना। मैं चाहता हूँ कि मेरे बीजों से इस जंगल में काफी सारे पेड़ लग जाए, क्योंकि जंगल में पेड़ की बहुत कमी हो गई है। यह बात सुनकर गरीब चिड़िया बहुत खुश हुई। लेकिन इसके बदले मुझको क्या मिलेगा? तुम जाओ, महल के पास एक पेड़ है, उसके नीचे एक मिट्टी का घर बना हुआ है, तुम उसको थोड़ा ठीक कर देना, फिर वो रहने लायक हो जाएगा। और हाँ, वो कोई मामूली घर नहीं है, एक शक्तिशाली घर है। टूनी चिड़िया यह बात सुनकर बहुत खुश हुई और फटाफट महल के पास चल पड़ी। थोड़ी देर बाद घर के पास पहुंची, देखी तो घर बहुत सुंदर था, देखने में अच्छा था। चिड़िया को घर बहुत पसंद आया। उसके अंदर गई और देखी तो घर चकाचक था। धीरे धीरे शाम होने लगी। उसी दिन से टूनी उसी घर में रहने लगी। अगले दिन सुबह हुई तो चिड़िया उसी घर के दरवाजे पर बैठी हुई थी। तभी उसके मन में एक ख्याल आया कि कल पेड़ ने बोला था कि ये घर कोई मामूली घर नहीं है, यह घर एक जादुई घर है। थोड़ा चेक करके देखती हूँ। चिड़िया ने घर से कुछ दाने मांगे तो थोड़ी ही समय में दाने आ गए। चिड़िया यह सब देखकर बहुत खुश हुई। उसी जंगल के कुछ पक्षी आपस में बातें कर रहे थे। आजकल तो टूनी दिखाई नहीं देती, पता नहीं कहाँ चली गई। हाँ बंटी भैया, पता नहीं टूनी कहाँ चली गई, वो आजकल दिखाई ही नहीं देती। यह सब पक्षी आपस में बातें कर रहे थे। इधर टूनी चिड़िया का जीवन धीरे धीरे कटता गया। इस पेड़ के फल कुछ बड़े हो चुके थे। चिड़िया बहन, मैं सोचता हूँ कि तुम मेरे फलों को ले जाकर जंगल में लगा डालो, ताकि तुम पक्षियों के लिए यह जंगल बच जाए। हाँ क्यों नहीं भैया, मैं तुम्हारे फलों को जरूर ले जाऊंगी। बड़े से टोकरी में फलों को लेकर चल पड़ी। एक एक करके उन फलों को सही जगह पर लगा डाली। धीरे धीरे शाम हो गई। चिड़िया अपने घर चली गई। अगले दिन जब सुबह हुई तो टूनी चिड़िया उस खेत में गई, उस बीजों के पास गई। धीरे धीरे सारे पौधे उग चुके थे। चिड़िया बहुत खुश हुई और उन पौधों में पानी डालने लगी। कुछ समय बाद बंटी कबूतर उसके पास गया और कहा कि अरे टूनी चिड़िया, तुमको क्या हुआ जो इन पौधों को पानी डाल रही हो? टूनी चिड़िया कुछ नहीं बोली और अपने घर चली गई। कई महीनों बाद चिड़िया उस जंगल में वापस आई, पेड़ से कुछ बातचीत करी और फिर उसी पौधों के पास चल पड़ी। आकर देखी तो पौधे बड़े हो चुके थे। चिड़िया बहुत खुश हुई। तो बच्चों कैसे हो? अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक जरूर करो और ऐसी कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।